अगर आपके फोन पर भी कोई ऐसा मैसेज आए तो डरना मत, ये कोई वायरस या फिर कोई हैक नहीं है, ये गवर्नमेंट का एक नया सेफ्टी सिस्टम है। सिस्टम का यूज तब होता है जब देश पर कोई बड़ा खतरा हो, जैसे कि फ्लड, अर्थक्वेक या फिर वॉर लाइक सिचुएशन। इंडिया में हर साल 1500 से भी ज्यादा नेचुरल डिजास्टर इंसिडेंट्स रिकॉर्ड किए जाते हैं एंड डिले के चलते हजारों लोग इफेक्ट होते हैं। तो एक गवर्नमेंट का सेफ्टी सिस्टम बिना किसी इंटरनेट कनेक्टिविटी के आपके स्क्रीन पर पॉपअप देगा एंड आपको उस सिचुएशन के बारे में अपडेट करेगा। ये सिस्टम यूएसए, जापान जैसी कंट्री में भी यूज होता है और वहाँ पर भी काफी लोगों की जान बचा चुका है और अब ये टेक्नोलॉजी इंडिया में भी यूज हो रही है। तो अगर नेक्स्ट टाइम आपकी स्क्रीन पर कोई ऐसा मैसेज आए तो उसे इग्नोर मत करना, क्या पता वो आपकी जान बचाने वाला हो। एंड अगर मेरे वीडियो से आपको थोड़ी भी इन्फॉर्मेशन मिली हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपकी एक छोटी सी सब्सक्राइब से मेरे को बहुत ही मोटिवेशन मिलती है।